अमृत वाणी हर हर तेरी सुन सुन होवे परम गत मेरी जलन बुझी शीतल होए मनुआ सतगुर का दर्शन पाए जियो ज्यों बकावे त्यों बोला स्वामी कुदरत गबन हमारी साध संग नानक जस गाया जा प्रभु की अत प्यारी परम सत्कार योग दसा पातशाहियां दी आत्मक जोत जबर छत्र तख्तां दे मालिक साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दे पाठ दर्शन सच्चे पातशाह जी ने बख्शिश कीते नितनेम दे पाठ सतगुरां दे दर्शन दीदारे बख्शिश कीते बड़ी बार बख्शिश कीती कलयुग दे समय दे विच आओ कुछ समा सतगुरां दे चरणां दे विच जुड़न दा जतन करदे हां। लवाइए हाजरियां आखो जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सतगुरु सच्चे पातशाह महाराज जी दी कृपा सदका दसवें अष्टपदी दे छे पदे पदियां दी विचार हो चुकी है। इस तों अगे सतगुरु सच्चे पातशाह जी दी अमृतमई बाणी दे अमृत रूपी उपदेश दे नाल जुड़न दा जतन करिए जी। वाहिगुरु साहिब जी कई कोट खानी अरखंड सतगुरु सच्चे पातशाह जी कृपा कर रहे हैं। कहिंदे कई करोड़ां खाणियां ने और कई करोड़ खंड हैं कई कोट खानी अरखंड। अगे सतगुरु जी कृपा कर रहे हैं कहते भाई सिर्फ नौ खंड नहीं करोड़ा ही खंड हैं कई कोट आकाश ब्रह्मांड कहते कई करोड़ा ही आकाश ते ब्रह्मांड हैं। सतगुरु सच्चे पातशाह महाराज जदों दस वीर पीर जदों सतगुरु सच्चे पातशाह गए उथे उन्हें शंका कीता क्योंकि सतगुरु सच्चे पातशाह जी बाणी पढ़ रहे सन गा रहे सन पातालां पाताल लख आगासां आगास। कहिंदे जी तुसीं ये इस्लाम तो उल्ट कर रहे हो तुसीं उल्ट कर रहे हो किसी ने सत मन्ने किसी ने चौदह मन्ने। कहिंदे तुसीं लखां दी गल करदे हो। सतगुरु सच्चे पातशाह महाराज कहिण लगे पीर जी ना तुसीं गलत हो अते ना असी गलत हाँ। वाहिगुरु परमेश्वर परमात्मा ने जिनू जिनी दृष्टि बख्शी ओनू उन्नी ही दिसकै जिनू वाहिगुरु परमेश्वर ने जिनी दृष्टि बख्शी है सानू लखां दिस रहे ने करोड़ा की गल सतगुर करते ने। कहते पीर जी क
ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਛੇ ਪੀਰ ਤਕਰਾਰ ਕਰ ਇਹ ਫਕੀਰ ਵੱਡਾ ਅਤਤਾਈ ਇੱਥੇ ਵਿੱਚ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਵੱਡੀ ਕਰਾਮਾਤ ਦਿਖਲਾਈ ਪਾਤਾਲਾ ਆਕਾਸ਼ ਲੱਖ ਓੜ ਕਪਾਲੀ ਖਬਰ ਸੁਣਾਈ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਗਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀਰ ਦਸਤਗੀਰ ਦੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੇ। ਫਿਰ ਦਰਾਇਣ ਦਸਤਗੀਰ ਅਸੀਂ ਵੀ ਵੇਖਾਂ ਜੋ ਤੋਹੇ ਪਾਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਹੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖਾ ਦਿਓ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਫੇਰ ਦੁਰਾਇਣ ਦਸਤਗੀਰ ਅਸਾਂ ਪੇ ਵੇਖਾ ਜੋ ਤੋਹੇ ਪਾਈ ਨਾਲ ਨੀਤਾ ਬੇਟਾ ਪੀਰ ਦਾ ਅੱਖੀ ਮੀਟ ਗਿਆ ਹਵਾਈ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਹਿੰਦੇ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਭਾਈ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਦਸਤਗੀਰ ਪੀਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮੈਂ ਵਿਰਧ ਹਾਂ। ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਜੇ ਕਿਸੇ ਚੇਲੇ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਮਰੀਦ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਹੀ ਮਰੀਦ ਨਾ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਆ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿਓ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕੀਤੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਬੇਟਾ ਨੇਤਰ ਬੰਦ ਕਰ, ਸਿਰ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰ ਕਮਲ ਰੱਖਿਆ ਨਾਲ ਦਿੱਤਾ ਬੇਟਾ ਪੀਰ ਦਾ ਅੱਖੀ ਮੀਟ ਗਿਆ ਹਵਾਈ ਲੱਖ ਆਕਾਸ਼ ਪਤਾਲ ਲੱਖ ਅੱਖ ਬੁਰਗ ਵਿੱਚ ਸਭ ਦਿਖਲਾਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਅੱਖ ਦੇ ਝਾਂਕਣ ਦੇ ਨੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਮਾਂ ਲੱਗਦਾ ਅੱਖ ਝਾਂਕਣ ਦੇ ਲਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਖੇ ਫੁਰਕ ਵਿੱਚ ਸਭ ਦਿਖਲਾਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦਿਖਲਾ ਦਿੱਤਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੇਖੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਰ ਕੱਚ ਕੌਲ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਦਾ ਧਰੋਂ ਪਤਾਲਣ ਲਈ ਕੜਾਹੀ ਜਾਹਰ ਕਲਾ ਨਾ ਛੱਪੇ ਛੁਪਾਈ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਲਾ ਵਰਤਾਈ। ਪੀਰ ਜੀ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਧੰਨੋ ਤੁਸੀਂ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਈ ਕੋਟ ਖਾਣੀਆਂ ਰਖੰਡ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਖਾਣੀਆਂ ਨੇ, ਕਈ ਕੋਟ ਆਕਾਸ਼ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਈ ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਆਕਾਸ਼ ਤੇ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਹਨ, ਕਈ ਕੋਟ ਹੋਏ ਅਵਤਾਰ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਕਈ ਕੋਟ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਅਵਤਾਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਈ ਜੁਗਤ ਕੀ ਨੋ ਵਿਸਥਾਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਕਈ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਫੈਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰ ਤਿੰਨ ਤੱਤਾਂ ਨਾਲ, ਕਈ ਵਾਰ ਚਾਰ ਤੱਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਪੰਜ ਤੱਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਫੈਲਾ ਕਰਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰ ਪਸਰੋ ਪਾਸਾਰ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਕਈ ਵਾਰ ਪਸਰੋ ਪਾਸਾਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਕਈ ਵਾਰ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਪਸਾਰੇ ਨੂੰ ਪਸਾਰਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸਦਾ ਸਦਾ ਇੱਕ ਕੰਕਾਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਓਮਕਾਰ ਹੈ ਨਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਅਸਥਿਤ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅਸਥਿਤ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਵੀ ਇੱਥੇ ਅਸਥਿਰ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਈ ਕੋਟ ਕਿੰਨੇ ਬਹੁ ਭਾਂਤ, ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਕਈ ਕੋਟ, ਕਹਿੰਦੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕਈ ਕਰੋੜਾਂ ਜੀਵ ਬਹੁਤ ਭਾਂਤ ਤਰੀਕਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ ਹੈ
जीव वाहिगुरु परमेश्वर के स्वरूप तो ही पैदा हुए अते फिर उस प्रभु दे विच वाहिगुरु दे विच समा जाते हैं। जल विच हो बिंब उठालियो जल माहे समाइया, कहते वाहिगुरु परमेश्वर ने परमात्मा ने प्रभते हुए प्रभ माहे समात, कहते वाहिगुरु परमेश्वर ने ही रचना की पैदा किए ने और वाहिगुरु परमेश्वर ने ही ये सारे पसारे वाहिगुरु आप ही कई बार बहुत बार समेट लेता है। अगे सतगुरु जी कृपा करें कहते ताका अंत ना जाने कोई, कहते इसी करके ना वो वाहिगुरु परमेश्वर का किसी ने अज तक अंत नहीं पाया। वाहिगुरु परमेश्वर परमात्मा का किसी ने अंत नहीं पाया। सतगुरु जी कृपा करें कहते ताका अंत ना जाने कोई, कहते कोई भी वाहिगुरु का अंत नहीं जान सकता। आपे आप नानक प्रभ सोई, कहते आप ही वाहिगुरु परमेश्वर परमात्मा सदा एक अंकार है। वाहिगुरु परमेश्वर परमात्मा ना वो सदा आपे आप नानक प्रभ सोई, कहते वाहिगुरु परमेश्वर आप सब कुछ करता भाव अपना आप स्वरूप ही आप है। कई कोट पार ब्रह्म के दास, सतगुरु कहते कोट करोड़ा ही परमेश्वर दे दास सेवक हन, तिन्ना होवत आत्म प्रकाश, कहते उन्होंने आत्म भाव मन दे विच ज्ञान दा प्रकाश। वाहिगुरु दे परमेश्वर दे ज्ञान दा प्रकाश चानना हो जांदा है। कई कोट तत के बेते, कहते भाई करोड़ा ही तत भाव सिद्धांत दे बेते दाग जानन वाले हुए हन। सतगुरु कहते सदा निहार है एको नेत्रे, ओ नेत्रा भाव अखां दे नाल हमेशा एक परमेश्वर नूं ही सब थावां ते वेखदे हन। मन बुद्ध रूप अखां नाल एक ब्रह्म चेतन परमात्मा नूं ही वेखदे हन। कई कोट नाम रस पीवै, कहते करोड़ा ही भाई करोड़ा ही परमात्मा दे राम दे रस नूं पींदे हन, भाव नाम रूपी रस नूं पी पी के आनंद माणदे हन। ओ सतगुरु सच्चे पातशाह महाराज कृपा करे ने कहिंदे अमर भै सद सद ही जीवै, कहिंदे ओ अमर हो जांदे ने मरन तों रहत हो जांदे ने। ओ मन तो रहत होए भय दा भाव हो के सदा सदा आत्मक जीवन करके जिउंदे हन। सदा वास्ते जीवन दे चेतन स्वरूप नूं पा के ओ जीवत हो जांदे हन। वाहिगुरु परमेश्वर परमात्मा दा नाम जप के अमर हो जाया करदे हन। कई कोट नाम गुण गावै, कहते भाई वाहिगुरु परमेश्वर परमात्मा दे करोड़ा ही जीव गुण गाते हैं। उस मालिक दी वाहिगुरु दी परमेश्वर दे नाम रूपी गुणा नूं कीर्तन रूप विच गा के उस मालिक परमात्मा दी उस्तत करते हैं। कई कोट नाम गुण गाव है, वाहिगुरु दी परमेश्वर दी कीर्ति करते हैं उस्तत करते हैं। आत्म रस सुख सहज समावै, कहिंदे ओ भाई ब्रह्म आत्मा दे सुख रस नूं सुते सिद्ध ही समा भाव अभेद हो जांदे हैं। अपने जन का सास सास समारे,
कहते परमेश्वर अपने गुरमुख जना नू सास सास भाव स्वास स्वास संभालता है। जिन्ना जिन जिन्ना कौ कहते परमेश्वर ने अपने जन दास बनाया, अपने जन कौ सास सास समारे नानक ओए परमेश्वर के प्यारे। कहते संभालता ताया ना स्वास स्वास मालिक वाहेगुरु ता संभालना करता क्योंकि नानक ओए परमेश्वर के प्यारे। कहते भाईओ वाहेगुरु परमेश्वर दे प्यारे हन, अपने प्यारियां दी आप लाज रखदा, अपने दास की आप बैज रखे, अपने प्यारियां दी लाज रखदा। अगे सतगुर सच्चे पातशाह महाराज कृपा करिया ना नानक ओए परमेश्वर के प्यारे। सतगुरु जी कथन करदे हन कहिंदे ओ भगत जन वाहिगुरु परमेश्वर दे असल प्यारे हन, पावन च परमात्मा नूं सारे ही प्यारे हन। जिवें मां नूं बच्चे दी पालना बड़े प्यार दे नाल माता करदी है, कहिंदे उंज ही परमात्मा वाहिगुरु परमेश्वर अपने प्यारियां दी हर वेले रखिया करते हैं, हर वेले रखिया करते हैं। जिवें भगत नामदेव जी दी ला लईए, होर भगतां दे नाल किन्नियां मालक ने वाहिगुरु ने परमेश्वर ने प्यार दियां प्रेम दियां खेडां खेडियां। भगत रविदास जी महाराज कहिंदे बादशाह राणी ने सद्या महलां दे विच, ओह कहिंदे भोजन कीता, पंडतां ने शक कर दित्ती, पंडतां ने छूत छात का दोष ला के असीं नीवी जात वालियां दे नाल बैठ के नहीं खाणा। इसे करके तां गुरु साहिबां ने 10 चामे ला दित्ते, इक करन दे लई इक पिता इक सकेहां बारक। कहिंदे असीं नहीं खाणा, भगत रविदास जी कहिंदे कहिंदे नहीं खाणा कोई गल नहीं, पहलां तुसीं खा लो असीं बाद विच खा लवांगे। कहिंदे उस वक्त कहिंदे जिन्ने पंडित बैठे भोजन छक रहे सन उन्हां नूं कल्ले कल्लियां नूं इदां प्रतीत होवे जिवें सतगुरु रविदास महाराज हर एक दे नाल भोजन कर रहे हो। वो तो वैसे ही कह रहे थे भी साडे विच बैठ गए सूद्र असीं पिट्ठे जावांगे, जदों हुण थाली दे विच खांदिआं वेखिआ हैरान हो गए। जदों भगत रविदास महाराज जी नूं पता लग्गिआ वो कहिंदे इह मेरे मालिक दी वाहिगुरु दी परमेश्वर दी नीचों ऊंच करे मेरा गोविंद काबू तेरा करे, जाकी छूत जगत को लागे ता पर तू ही डरे, नीचों ऊंच करे मेरा गोविंद काबू तेरा करे। कहिंदे ओ मालिक वाहिगुरु परमेश्वर परमात्मा बड़ा बेअंत है, वह अपने भगतां दी अपने प्यारियां दी लाज रखदा आया, हर युग युग भगत उपाया पैज रखदा आया। राम राजे हर नाकिश दुष्ट हर मारिया, प्रहलाद त्राया अहंकारियां निंदकां पिट दे नाम देव मुख लाया। संगतां जांदियां ने नरसी बामणी भगत राम जी दियां दा स्थान, ओ देहोरा ओ मंदर अजे भी कहिंदे पुरातन 500-600 साल पुराना अजे भी खड़ा, जदों जांदियां ने संगतां दर्शन करदियां ने कहिंदे उहदा मूंह ना दूजे पासे नूं है। सनातन मत अनुसार जिन्ने मंदर इह मूंह चढ़दे पासे नूं रखदे ने, जिद्दां सूरज चढ़दा हमेशा, कहिंदे उसदा मूंह कहिंदे शिव दे पासे नूं, क्योंकि क्यों शिव दे पासे नूं होया, हर युग युग भगत उपाया पैज रखदा आया। राम राजे मालिक ने वाहिगुरु ने पैज रखी, हस्त खेल तेरे देह रे आया,
भगत करत नामा पकड़ उठाया हिन्नड़ी जात मेरी जात मराया शिपे के जन्म काहे को आया लै कमली चलियो पलटाए देवरे पासे बैठा पाछे बैठा जाए ज्यो ज्यो नामा हर गुण उचरै भगत जना को देवरा फिरे। कहते जिमे जिमे कहते भगत नामदेव जी मालिक दी वाहिगुरु दी परमेश्वर दी उस्तत करदे हन कहंदे ओवे ओवे जिहड़ा देहुरा ना मंदर ओ घूम रहा अहंकारियां निंदकां पिट दे कहंदे ओ जिहड़ा मंदर सी ना उन्हां अहंकारियां कन्नी नूं ओहदे पिट हो गई नाम देओ मुख लाया भगत नाम देव जी वल नूं मुख हो गया। इसे करके सतगुरु दसदे ने कहंदे भाई अपने जन को सास सास समारे क्यों क्यों संभालते ने वाहिगुरु परमेश्वर क्योंकि नानक ओए परमेश्वर के प्यारे कहते ओने भाई वाहिगुरु दे परमेश्वर दे मालिक दे प्यारे हैं परमेश्वर दे प्यारे हैं। वाहिगुरु परमेश्वर अपने दी लाज रखदा अपने प्यारियां दी भगतां दी सदा ही लाज रखदा। हर जी ए तेरी वडियाई भगता की पैज रख तू स्वामी भगत तेरी शरणाई। सो इस करके मालिक वाहिगुरु परमेश्वर लाज रखदा लोड़ है ओहदे प्यारे बनन दी उस मालिक वाहिगुरु परमेश्वर नूं स्वास स्वास संभालण दी उस मालिक नूं याद करन दी ओहदी याद विच जुड़न दी अगला कम ओहदा वाहिगुरु दा आप रह जांदा ओह अपने दी लाज रखदा। ਸੋ ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਵਿਚਾਰਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਅਨੇਕਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਕੀ ਸੰਗਤ ਬਖਸ਼ਣ ਹਾਰ ਹੈ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਬਖਸ਼ ਲੈਣਾ ਜੀ। ਸਲੋਕ ਪਵਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੁਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ ਖੇਡੈ ਸਗਲ ਜਗਤ ਚੰਗੇ ਆਈਆਂ ਬੁਰੇ ਆਈਆਂ ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਦੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸ਼ਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਕਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸ਼ਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਕਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।